हेलो दोस्तों, हाउ टू सॉल्व टेक्निक्स की इस नए वीडियो में आप लोग का स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं अपने नए गोरिल्ला ट्राइपॉड की अनबॉक्सिंग, जो कि मैंने अमेज़ॉन से मंगाया हुआ है। आप देख सकते हैं ये बॉक्स कुछ इस तरीके से दिखता है। ये मुझे पड़ा है तकरीबन 299 रुपये का। ऑफ़र में चल रहा था तो मैंने ऑर्डर कर दिया, और इसके साथ मुझे एक ब्लूटूथ कैमरा मोड मिला, वो बटन मिला है। तो चलिए वीडियो को लंबा ना करते हुए मैं आपको अनबॉक्सिंग की तरफ ले चलता हूं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, अगर हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं। तो बॉक्स कुछ इस तरीके से दिखता है, आप देख सकते हैं। इसके अंदर में देखते हैं क्या क्या है। तो इसके अंदर है, ये एक ट्राइपॉड है, और क्या है? ये ब्लूटूथ बटन कैमरा कंट्रोल करने के लिए, और एक ये मोबाइल फ़ोन लगाने के लिए, आप देख सकते हैं। तो चलिए इसको ट्राइपॉड को हम लोग ओपन करते हैं। ये ट्राइपॉड कुछ इस तरीके से दिखता है। ये देखिए, ये ट्राइपॉड है, कुछ इस तरीके से दिखता है। यहाँ पे आप फ़ोन कनेक्ट कर सकते हैं, फ़ोन लगाएं या कैमरा लगाएं, जो भी आपको लगाना हो। ये उसका कैमरा कंट्रोल करने के लिए उसके बटन। इसको मैं आपको दिखाता हूँ कैसे कनेक्ट होता है। इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट करना पड़ेगा, तो उसकी भी वीडियो मैं इसी वीडियो में बना के दिखा सकता हूँ कि आप कैसे ब्लूटूथ से इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको ये गोरिल्ला ट्राइपॉड पसंद आया हो तो आप इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। सब्सक्राइब कीजिए हाउ टू सॉल्व टेक्निक्स को, और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले।